अच्छा और बताओ, जो तुम्हें दिक्कत थी बताओ, क्या क्या दिक्कत है बताओ पहले तो। हमें पहले सबसे बड़ी प्रॉब्लम पेट की थी। क्या गैस बिल्कुल नहीं निकलती, मतलब गैस नहीं निकलती थी। अच्छा और मुंह से मतलब डकार आ और भारी पड़ रहा। अच्छा, हमने जो थेरेपी करी, कितनी थेरेपी कर दी? ये अपने 4 चौथी थेरेपी आज, फिर आज चौथा दिन है, तो कितना आराम है अब? 50% से भी ज़्यादा, 60%। 60% 60% आराम है 4 थेरेपी में। चलो ठीक है।